एक समय की बात है। एक सुंदर तालाब था जिसमें तीन दोस्त रहते थे। फुदकू नाम का एक खुशमिजाज मेंढक जिसे उछलना कूदना और जोर जोर से टर्राना पसंद था। फिसलन नाम का एक चिकना सांप जो बहुत आलसी था और हमेशा दूसरों को बेवकूफ बनाने के बारे में सोचता था। गोलू नाम की एक मोटी भोली भाली मछली जो हर बात पर हां कहती थी और आसानी से डर जाती थी। एक दिन फुदकू मेंढक तालाब के किनारे बैठा धूप सेंक रहा था और गा रहा था, टर टर, दुनिया कितनी सुंदर, मैं कितना महान। तभी फिसलन सांप रेंगता हुआ उसके पास आया। फिसलन आलस भरी आवाज में, अरे फुदकू भाई, क्या हाल है? इतने खुश क्यों हो? क्या तुम्हें लॉटरी लगी है? फुदकू नाक फुलाकर, नहीं फिसलन, मैं तो बस अपनी आवाज का जादू दिखा रहा हूं। तुम बताओ, क्या खाकर आए हो? आज तो तुम और भी ज्यादा फिसलन वाले लग रहे हो। फिसलन मन ही मन सोचा, काश अभी इसे खा लेता। मैंने कुछ नहीं खाया, मैं तो एक महान काम की तलाश में हूं। सुना है तालाब के उस पार एक नई सुपर पार्टी होने वाली है जिसमें सिर्फ तैरने वाले और कूदने वाले जा सकते हैं। फुदकू, ओहो, सुपर पार्टी, मैं जरूर जाऊंगा। लेकिन तुम तो न तैर सकते न कूद सकते। तभी गोलू मछली पानी से झांकती हुई बोली, हाँ हाँ, पार्टी, मुझे भी जाना है। मुझे तैरना आता है, मैं तो पूरी गोल भी हूं। फिसलन शैतानी मुस्कान के साथ, गोलू, तुम तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो, तुम्हें तो जरूर ले जाऊंगा। लेकिन वहां तक जाने के लिए एक बहुत बड़ी ढी और तेज नाव चाहिए जो सिर्फ एक ही चीज से बन सकती है। गोलू और फुदकू एक साथ बोले, किससे? फिसलन, एक बहुत बड़े, मजबूत और जबरदस्त मेंढक की पीठ से। फुदकू भाई, क्या तुम हमारी नाव बनोगे? यह एक महान काम होगा। फुदकू खुशी से फूलकर, मैं? नाव? हाँ हाँ, जरूर, मैं फुदकू नाव। मैं सबसे तेज टर वाली नाव हूं। फुदकू उछलकर पानी में आया और अपनी पीठ फुला ली। फिसलन तुरंत उसकी पीठ पर बैठ गया। फिसलन, वाह, क्या सवारी है! अब गोलू भी बैठ जाए। गोलू डरते हुए, लेकिन मैं तो तैरती हूं, मुझे पीठ पर क्यों बैठना है? फिसलन, अरे गोलू, ये सुपर पार्टी का नियम है। पीठ पर बैठकर जाना ही फैशन है। बैठो बैठो, तुम भी फुदकू नाव का मजा लो। गोलू डरते डरते फुदकू की पीठ पर बैठ गई। फुदकू जोर से, चल मेरी फुदकू नाव, पार्टी के लिए। फुदकू उछल उछल कर पानी में चलने लगा। फिसलन सांप को पीठ पर अब मजा आ रहा था और गोलू डर के मारे कांप रही थी। अचानक फुदकू जोर से टर्राया और एक बहुत बड़ा गोता लगाया। फुदकू, अचानक ब्रेक, टर्रर। गोता लगते ही फिसलन सांप जोर से चिल्लाते हुए फुदकू की पीठ से फिसलकर पानी में गिरा। वह तैरना नहीं जानता था और घबराकर जोर जोर से हाथ पैर मारने लगा। गोलू मछली पानी में गिरकर तेजी से फुर्ती दिखाते हुए तैरकर दूर निकल गई। वह फुदकू को आंख मारकर बोली, बाय बाय,
नाव, फिसलन, पानी में छटपटाते हुए। बचाओ, बचाओ, मैं डूब रहा हूं। मैंने झूठ कहा था। कोई पार्टी नहीं है। मुझे पानी से बाहर निकालो। फुदकू हंसते हुए। ओह, तो तुम डूब भी सकते हो। सुपर पार्टी के लिए तो सिर्फ वही जा सकते हैं जो सच बोलते हैं, और नाव तो सिर्फ मैं हूं। फिसलन रोने लगा। तब फुदकू को उस पर दया आई। उसने धीरे से अपना मुंह फिसलन के पास ले जाकर कहा, अगली बार झूठ बोलोगे तो मैं तुम्हें सीधे कीच डश में छोड़ दूंगा। अब वादा करो कि किसी को बेवकूफ नहीं बनाओगे। फिसलन ने हां में सिर हिलाया। फुदकू ने किसी तरह उसे किनारे पर छोड़ दा। फिसलन शर्मिंदा होकर वहां से रेंगता हुआ दूर चला गया, और उसने उस दिन से झूठ बोलना छोड़ दिया। गोलू मछली और फुदकू मेंढक ने दूर से एक दूसरे को हाय कहा और हंसने लगे। सीख, हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए और आलसी नहीं बनना चाहिए, और दोस्तों को बेवकूफ बनाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए।